तो जय हिंद दोस्तों, मैं रवि गुप्ता फिर स्वागत करता हूं आपका ही अपने YouTube चैनल A to Z फौजी ब्लॉग में। आपने पिछले बार देखा यूपी पुलिस की जितनी भी वैकेंसी थी सबका फॉर्म अप्लाई का डेट आ गया, नोटिस पर नोटिस आते जा रही है और हर अपडेट को आपको अपने चैनल के माध्यम से जानकारी देते आ रहा हूँ। आज बात करेंगे आपका CISF SCM का और SI स्टेनो का। आपका एडमिट कार्ड जारी होने वाला, उसका नोटिस जारी हो गया है। आपका टाइपिंग टेस्ट कब से होगा? तो देखिए, जो आपका CISF का है, आपको 10 जनवरी से 24 10 जनवरी से आपका टाइपिंग टेस्ट शुरू हो जाएगा। तो पहले वीडियो में हम आपको बोले थे कि आप अपनी टाइपिंग को चाहे CRPF SCM यानी हेड कांस्टेबल का CRPF का दे रहे हो, चाहे CISF का हो, चाहे आपका SSB का हो, चाहे BSF का हो, किसी भी विभाग का हो, उसका टाइपिंग टाइपिंग अभी मोस्ट है। पिछले बार आपने देखा होगा कि जो आपको 21 तारीख तक CRPF का जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री का था, 21 तारीख तक टाइपिंग टेस्ट चला है। उसका कितना टॉप टाइपिंग रहा है आपको बताऊं, क्योंकि हम जहां पे रहते हैं वहां खुद सेंटर पड़ा हुआ था। वहां 200 बच्चे में से 15 से 16 बच्चे ही सिर्फ पास करके जाते थे। कभी कभी 20 जाते थे, या तो 15 16 या तो 10। अब एवरेज आप निकाल लोगे तो आपको टोटल 17 या 18 बच्चे ही पास होते थे डेली पर डे। तो आपको इसीलिए बता रहा हूं और पहले भी बताते आ रहा हूं कि अगर आपने SCM की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी टाइपिंग को मजबूत रखिए, प्रैक्टिस को जारी रखिए। टाइपिंग में क्या होता है कि बहुत से बच्चे टाइपिंग में इसलिए छोड़ जाते हैं कि जो आपका 35 पर मिनट पर वर्ड मिनट जो होता है, वो बहुत से बच्चे कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। इसी में बहुत से बच्चे छट जाते हैं। हम अपने CRPF का जो SCM का था आपको बता देता हूं। जो आपको 35 पर आपका जो सिलेक्शन होने वाला था, एक बच्चे ने 34.95 एक्यूरेसी दिया था, लेकिन फिर भी वो फेल हो गया। तो इसलिए आपको बताऊंगा, आपके पास अब 10 दिन का समय है। तो 10 दिन में तो आपका टाइपिंग मजबूत होगा नहीं, लेकिन मेरा काम था आपको बताना। लेकिन जब भी आप टाइपिंग में जाए तो थोड़ा सा अपना एक्यूरेसी का ध्यान दें और टाइमिंग का ध्यान रखते हुए अपने टाइपिंग को ठीक ठाक करें। और आप 10 दिन में जितना प्रैक्टिस और कर सकते हैं टाइपिंग का, तो आप प्रैक्टिस कर ले। 1-2 दिन में आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, फिर आपको पता चल जाएगा कि आपका कहाँ सेंटर है और कब आपका टाइपिंग टेस्ट है। अभी आप साइड पे देख रहे होंगे नोटिस खुल रहा है, लेकिन अभी पूरा उसका नोटिस निकल के नहीं आ रहा है। ठीक है, किसी कारण से वो नोटिस फंसा हुआ है, लेकिन डेट शो कर दिया है कि 10 जनवरी से आपका टाइपिंग टेस्ट शुरू होने वाला है। बस एक यही छोटी सी जानकारी देना था। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाली घंटी को प्रेस कर दे, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।